Namaskar to all of you. Today is a very sad day in Indian politics. A very sad day. Today humanity has died at Jantar Mantar. It's very painful to realize that politics has suddenly become more important than human life. The Aam Aadmi Party, which has a government in Delhi, headed by Chief Minister Mr. Arvind Kejriwal, along with all the tall leaders of Aam Aadmi Party, were conducting a rally for the farmers of this country, which they are entitled to do. But the problem arose when one of the participants in the rally, a poor farmer, he climbs a tree to commit suicide, and all this happens in the public glare, in the camera glare. The whole world is watching as to what was happening, including those tall leaders of Aam Aadmi Party and the Aam Aadmi Party karyakartas present there. And these tall leaders of Aam Aadmi Party chose to watch the whole thing unfold in front of them right from the stage, but none of them came down the stage. And that is when we would say that merely because of politics, humanity died today. And we saw what happened thereafter. This farmer formed a noose of his gamcha and he flung from the tree. He committed suicide there. He was brought down from the tree and he was taken to the hospital. But still none of these leaders came down from their stage. They continued with their speech. We are very pained that as a Chief Minister, Mr. Arvind Kejriwal, he opened his speeches with falsehoods, with politics, not with humanity. He said that he would continue with his speech and thereafter, after making the speech, he would go to the hospital. But friends, you all know what the doctor in RML hospital said. The doctor in RML hospital, he came and said that when Gajendra, the poor farmer, was brought to RML hospital, he was already dead. He was brought dead. And Mr. Arvind Kejriwal, and I want to ask you, very humbly I want to ask you, sir, we want to ask all the Aam Aadmi Party leaders, sir, you are ruling Delhi today. And when the doctor says that Gajendra was brought dead, does not the Chief Minister of Delhi know, sir, that he was brought dead? You knew all the while, as most of your top leaders in Delhi and ministers in Delhi knew that Gajendra was dead. Yet you kept on saying that we will finish our speeches and then we will go to see as to what has happened to Gajendra. In spite of knowing what has happened to him, in spite of knowing that he is dead, you were not being transparent. You kept the truth at bay. You were playing politics from the stage. You were attacking the Bharatiya Janata Party. I don't even want to utter political party's name today, sir, because we don't want to politicize this issue. Today, humanity has died on the stage there. Today, humanity has died on the very Jantar Mantar where many revolutions took place. Jahan andolan ke baad andolan hote the, आज बड़े दुख के साथ हम कह सकते हैं और कहना पड़ रहा है कि उसी जंतर मंतर पे आज मानवता की हत्या हुई है. आज मानवता मौत के घाट उतारी गई है. आज राजनीति शर्मसार हुआ है. मैं किसी दल की बात नहीं करना चाहता. मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का नाम नहीं लेना चाहता. मगर किस प्रकार का संदेश पूरे विश्व को गया है, किस प्रकार का संदेश पूरे विश्व को गया है, क्या सोच रहा होगा आज किसान जो हमें देख रहा होगा, क्या सोच रही होगी जनता जो इस रैली को देख रही होगी. मैं आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं से सवाल करना चाहता हूँ, जीवन बड़ा है या राजनीति बड़ी है? विच वन इज़ मोर इम्पॉर्टेंट? लाइफ इज मोर इम्पॉर्टेंट और पॉलिटिक्स इज मोर इम्पॉर्टेंट? जीवन बड़ा है या महत्वाकांक्षा बड़ी है? लाइफ इज मोर इम्पॉर्टेंट और योर कैरियर इज मोर इम्पॉर्टेंट? Your wish to become something is more important
or your wish to save the man who was dying there was more important. मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं जानता हूँ कैसे तड़प के वो व्यक्ति मरा होगा उस पेड़ के ऊपर, और हम सब देखते रहे, आप सब देखते रहे, और उसके बाद भी आपको भाषण करने की इच्छा रही। भाषण करने की इच्छा को तो उसी समय मर जाना चाहिए था जब एक व्यक्ति आत्महत्या करने की कोशिश कर रहा था, जब एक व्यक्ति गमछा को अपने गले पे बांध रहा था, जब वो कूद रहा था, जब उसके बॉडी को पेड़ से उतारा गया था और अस्पताल की तरफ ले जाया जा रहा था। अरविंद सर, केजरीवाल सर, मैं यही बोलना चाहता हूँ, आपको कूद कर क्या उस गाड़ी में नहीं बैठ जाना चाहिए था जिस गाड़ी से उसकी बॉडी को ले जाया जा रहा था? आप तो कहते हैं कि आप आम आदमी पार्टी के, आम आदमी के पिरोकार हैं। जब मेरे भाई, जब मेरा पिता, जब मेरी माँ फांसी लगाकर मर रही हो, तो क्या आम आदमी का फ़र्ज़ नहीं होता कि वो कूद के गाड़ी में बैठ जाए? क्या किसी आम आदमी को ये इच्छा करती है कि वो भाषण करे? और आप तो चीफ मिनिस्टर हैं सर, डॉक्टर ने क्या कहा आरएमएल में? डॉक्टर ने कहा कि वो ब्रॉड डेड था। जब उस व्यक्ति को, जब उस गरीब किसान को, जब गजेंद्र भाई को अस्पताल लेकर गया गया, तो डॉक्टर ने तुरंत नब्ज़ देखी और कहा ये नहीं है। आप चीफ मिनिस्टर हैं सर, आपको तो ये हकीकत पता होगी कि वो ब्रॉड डेड था, क्योंकि ये छुपाया नहीं जा सकता है। आप शासन हैं, आपके अधीन है अस्पताल, आपको तो पता था कि वो मृत हो चुका है। आपके मंत्रियों को तो पता था, आपके स्वास्थ्य मंत्री को पता था कि गजेंद्र दुनिया में नहीं रहा, मगर आप जंतर मंतर के मंच पे कह रहे थे मैं भाषण समाप्त करके अस्पताल जाऊंगा। क्यों सर, ऐसा क्यों कह रहे थे आप? आपको पहले वहां जाना था। भाषण तो जिंदगी भर राजनेता करते रहते हैं, किस प्रकार का संदेश आज आपने पूरे विश्व को दिया है? आज हम सब सर झुका के खड़े हैं यहाँ पे कि हमारे बीच एक व्यक्ति ने आत्महत्या कर लिया, राजनीति के बीच एक व्यक्ति ने अपने दम को घोट लिया, मगर राजनीति दो मिनट के लिए चुप नहीं रह पाई। यू स्टिल हैड टू कंटिन्यू विथ योर स्पीच। दिस इज़ अ कॉन्स्पिरेसी सर, ये एक साजिश है, ये एक साजिश है। आपको पता चल रहा था क्या होने वाला था, आपको पता चल रहा था कि एक बेचारा किसान यहाँ अपने आप को मारने वाला है, मगर फिर भी आपको लगा क्यों ना उसके लाश के ऊपर मैं राजनीति कर लूँ। यू न्यू वेरी वेल सर दैट दिस मैन हैज क्लाइम्ड अप द ट्री टू कमिट सुइसाइड। यू न्यू वेरी वेल सर व्हेन ही यूज्ड हिज गमछा, हिज टॉवल एज अ नूज़, यू न्यू वेरी वेल दैट ही इज गोइंग टू कमिट सुइसाइड। यू न्यू वेरी वेल सर when this poor Gajendra jumped from the tree that he has committed suicide. And Mr. Arvind Kejriwal, sir, you knew very well that he has died. Aapko pata tha ki wo mar gaya hai. Jo log TV pe dekh rahe the, unko bhi pata tha ki kya hua hai. Aur aap to wahan maujood the. Uske baawajood bhi aapne chup rehna pasand nahi kiya. Aapne wahi political bounty points score karne ki koshish ki. Aaj tamam un rajnitik partiyon ko शर्म महसूस करनी चाहिए। क्या दायित्व तो होता है राजनीति में, क्या फर्ज होता है राजनीतिक पार्टी का, क्या फर्ज है हमारा और आपका कि हम तथ्यों के आधार पर किसानों को अपनी बात रखें? अगर किसान में किसी प्रकार का कष्ट है तो उसके कष्ट पे मलहम लगाएं और उसे कहें चिंता मत करो भाई, हम सब तुम्हारे साथ खड़े हैं, चाहे हम किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं। मैं आज मोदी जी की सरकार ने, मैं आज इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने क्या क्या किया है किसान के लिए, ये नहीं गिना सकता। ये गिनाऊंगा तो ये ओछी राजनीति होगी, ये प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करने जैसा होगा। इस पे डिस्कशन हो रहा है, हमारे तमाम मंत्री और पार्लियामेंट में इस पे बोला जा रहा है, मगर आज मैं इतना ही कहना चाहता हूँ पार्टी के प्रवक्ता के नाते, भाजपा के कार्यकर्ता के नाते, कि जब मौत का तांडव आपके सामने हो तब तो राजनीति को भुला दीजिए, तब तो आंकड़ेबाजी और जुमलेबाजी मत कीजिए। हम सब का फर्ज है कि हम मलहम लगाएं, ना कि किसानों को उकसाएं। जो काम सरकार कर रही है वो किसानों तक कैसे पहुंचे, वो पहुंच रहा है, उसमें हम मददगार साबित हों, ना कि राजनीतिक रूप से बांटने की कोशिश करें। आज जो हुआ है वो बहुत दुखद है। दिस इज़ अ कॉन्स्पिरेसी,
This is a conspiracy of the Chief Minister of Delhi, knowing very well that the man was dead, because as pronounced by the doctor, he was brought dead, and you are the Chief Minister of Delhi, sir. Knowing very well, you continued with your politics for 74 long minutes. 74 minute tak, maut ke 74 minute tak, aap rajniti karte rahe. मैं कोई नहीं हूँ आपसे सवाल पूछने वाला, मगर हिंदुस्तान की जनता और विश्व की जनता आपको देख रही है, वो आपसे सवाल पूछेगी और आपको जवाब देना होगा कि लाइफ इज बिगर और पॉलिटिक्स इज ग्रेटर. आपका करियर बड़ा है या एक किसान की जिंदगी बड़ी है? चिंता करें, विवेचना करें, मन के अंदर सोचें और जनता को जवाब दें. मिस्टर अरविंद केजरीवाल, आप जवाब दें. सुमित जी, बीजेपी को बहुत चिंता है किसानों की, लेकिन वो जो किसान था वो राजस्थान का था, जहाँ पर आपकी सरकार है, केंद्र में आपकी सरकार है. क्या इस तरह चिंता करती है आप, करते हैं किसानों की, कि वो दूसरे राज्य में जाकर आत्महत्या करते हैं? इसमें ऐड करना चाहेंगे कि आपको नहीं लगता वहाँ जो किसानों को मुआवजे मिल रहे हैं वो कम है? जो ये बिल है आपके, इनमें कुछ चेंजेस आने चाहिए जिस वजह से आत्महत्याएं हो रही है? देखिए, ये बहुत ही सेंसिटिव विषय है. इस प्लेटफॉर्म को मैं राजनीति के लिए उपयोग करूँ और खास करके उन पॉइंट्स को गिनाने के लिए उपयोग करूं जिनके ऊपर पार्लियामेंट में बहस हो रही है, और खुद प्रधानमंत्री जी ने भी और हमारे कृषि मंत्री जी ने भी क्या क्या स्टेप्स हमने लिया है, चाहे वो डेढ़ गुना कॉम्पेंसेशन बढ़ाना हो, चाहे 50% से 33% पर कॉम्पेंसेटरी ग्राउंड को लाना हो, चाहे जो गेहूँ काला पड़ जाए, कट जाए, टूट जाए, पहले FCI नहीं खरीदती थी उसके बाद भी कैसे खरीदना हो, घर घर तक किसान के कैसे पहुंच जाना हो, ये डिस्कशन हो रहा है सर. मगर आज अगर किसान के मौत के ऊपर मैं कहूं कि वो किस राज्य का किसान था, ये उचित नहीं होगा. वो किसी भी राज्य का किसान हो, वो मेरे भारत का किसान था. आज जो पेड़ पे किसान चढ़ा था वो भारत का किसान था. कृपया करके उसको राज में मत बांटिए. हम आपको आंकड़े देंगे कि वहाँ उस राज में क्या क्या हुआ है, वो तमाम आंकड़े मेरे पास हैं, मैं कह सकता हूँ. मगर आज ये मौका नहीं है. वो हिंदुस्तान का किसान था, और उस किसान के मौत पर हिंदुस्तान की राजनीतिक पार्टियां राजनीति ना करें, ये महत्वपूर्ण है. हाथ जोड़ के निवेदन है कि मौत पे राजनीति ना हो. हम भी एक राजनीतिक पार्टी है, और आज मैं इस मंच से सर वो पॉइंट्स गिनाना नहीं चाहता, बिकॉज हम महसूस करते हैं कि दिस इज़ नॉट द टाइम ऑफ स्कोरिंग पॉलिटिकल ब्राउनी पॉइंट्स ओवर ईच अदर. दिस इज़ द पॉइंट ऑफ स्टेटिंग अ फैक्ट दैट प्लीज़ फॉर गॉड सेक Let us see to it that we do not play politics over death at least. मैडम प्लीज, इस पे बीजेपी साजिश कर रही थी, बीजेपी ने ऐसा कराया, पेड़ पे चढ़ा, ये सब बिल्कुल हूटिंग कराया, ये सब बिल्कुल हमें आज डिस्कशन नहीं करना है. ये बिल्कुल बेसरपैर की बात है. आज पूरा विश्व देख रहा है वहाँ क्या हुआ है. उसमें किसी प्रकार की पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी की बात हो कि दूसरे पार्टीज ने कराया, इससे ओछी बात आज नहीं हो सकती. सर, सर कुमार विश्वास ने 2 सेकंड तक नहीं लगाई दिल्ली पुलिस को इसमें आरोपी बनाने में, इस पे क्या कहेंगे? मैं इतना कहना चाह देखिए बिना राजनीति के इतना कहना चाहता हूँ, दिल्ली पुलिस आपके अधीन नहीं है. आपकी आत्मा तो आपके अधीन है, आपकी आत्मा तो आपके अधीन है. योर सोल इज अंडर योर कंट्रोल. आप चढ़ जाते पेड़ के ऊपर, आप बचा लेते. आपके इतने कार्यकर्ता हैं, हमारे हिंदुस्तानी ही तो हैं आप सब, हमारे ही तो भाई हैं. जो भाई चढ़ा था वो भी तो हमारा भाई है. अगर हमारा पिता चढ़ जाता पेड़ के ऊपर, तो क्या मैं नहीं चढ़ जाता पेड़ के ऊपर? क्या मैं कहता मेरे पिता को उतारने के लिए दिल्ली पुलिस ही उतारे? आप देखिए, बहुत कष्ट हुआ जब आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी मंच पर चढ़ के उनका पहला स्टेटमेंट क्या था, उनका पहला वाक्य था, दिल्ली पुलिस मेरे अधीन में नहीं है इसलिए मैं कुछ नहीं कर पाया. कब तक हम लोग राजनीति करते रहे? कोई आपके अधीन नहीं है सर. आपकी आत्मा आपके अधीन है, आपके जज्बात आपके अधीन है. आप दौड़ जाते पेड़ के पास, चढ़ नहीं पाते पेड़ के ऊपर. जरूरी नहीं है कि आप चढ़ पाते, मगर वहाँ हाथ तो जोड़ सकते थे कि मेरे भाई उतर आओ. माइक तो छोड़ सकते थे, भाषण करना तो बंद कर सकते थे. देखिए, खुद प्रधानमंत्री जी ने इस विषय में कहा है, खुद प्रधान होम मिनिस्टर आदरणीय राजनाथ जी ने भी पूरे विषय का आंकलन लिया है. और ये सरकार, हम लोग आश्वस्त करते हैं, हम पार्टी से कह सकते हैं, ये सरकार बहुत सेंसिटिव सरकार है. एक भी किसान की जान ना जाए इसलिए ये सरकार दिनों रात काम कर रही है. बहुत बहुत धन्यवाद.